ગુજરાત વિધાનસભાની ચૂંટણીના મતદાનને લઈને હાલમાં ઉમેદવારો પ્રચાર ઝુંબેશમાં જોડાયા છે ત્યારે સુરતના પૂર્વ વિધાનસભા બેઠક પર ભાજપ કોંગ્રેસ અને આમ આદમી પાર્ટીના ઉમેદવારોને ટક્કર આપવા માટે ભારતીય બહુજન કોંગ્રેસ એટલે કે બીબીસી પાર્ટીના કરીમ ખાન મેદાને આવી ગયા છે ત્યારે જી ટ્વેન્ટી ફોર ન્યૂઝ ચેનલની ટીમે તેની સાથે વાત કરતા તેઓ જીતનો આશાવાદ વ્યક્ત કર્યો હતો નમસ્કાર દર્શક મિત્રો ચૂંટણી બે હજાર બાવીસ વિધાનસભાની ચૂંટણીના પડઘમ વાગી ચૂક્યા છે ઉમેદવારોના ફોર્મ પણ ભરાઈ ગયા છે અને હવે રાહ જોવાઈ રહી છે પહેલી તારીખની પહેલી તારીખે મતદાન છે ત્યારે ભારતીય જનતા પાર્ટી આમ આદમી પાર્ટી કોંગ્રેસ અને એની વચ્ચે એક બીજો પક્ષ ઉભરી આવ્યો છે અને તે છે બીબીસી બીબીસી એટલે કે ભારતીય બહુજન કોંગ્રેસ પાર્ટીના ઉમેદવાર કરીમ ખાન અત્યારે અહીં ઉપસ્થિત છે તેમણે પણ અત્યારે અહીં ઉમેદવારી ફોર્મ ભર્યું છે ચારો તરફથી તેનો જય જય કાર થયેલો છે મોટી સંખ્યામાં લોકો તેમના સમર્થકો અહીંયા છે આવો મળીએ આપણે જે નમસ્કાર આપશો નામ કરીમ ખાન ખાન પઠાન आप क्या जो आपके बी, बी बी सी से खड़ा हुआ मैं हाँ। इलेक्शन में ये हिसाब से खड़ा लिया गया हो हूँ मोलोवालों ने मेरे को बोले तुम लोग इतना सपोर्ट करते हो तो उसका हम अध्योम तुमको देना चाहते हैं तुम ये इलाके से खड़े रहो हम तुमको सपोर्ट करते रहेंगे अभी तक लॉकडाउन में इतना सब कुछ होया है हम लोग खड़े थे ना अब ये लोग ने ऐसा एक दावा बना था चूटनी आ रही है करीम भाई को खड़े रखे जाएगा मोहल्ले में से ना ये करते रहेगा अपने साथ जो गरीबी मारी थी इधर वो दूर हमने हटाए उसका आज अल्लाह ने हमको मदद दी है मल्ला ने सब ने खड़े करे हमको बोले हमको मोहल्ले से खड़े करो तो मोहल्ले में ऐसी तकलीफ है कोई के घर पे पानी नहीं आता है लाइट नहीं आती है लाइट बिल का लोचा होता है तो हमारे पास आते हैं तो हम उनका काम काट देते हैं काटने के बाद वो बोलते हैं तुम्हारा काम सक्सेस होया है तो मैं एक निबंधी कहना चाहता हूँ मेरे माँ बहनों मेरे साथ मोहल्ले के खड़े हैं बस मुझे वोटिंग की जरूरत है एक बार मेरे को सब कुछ चानस दिए तो एक बार मेरे को चानस दो वो चानस का मैं तुम्हारा सब करूँगा करने के बाद तुम्हारा जो घट्टा है कुछ बीमार शिमार हो वो दवा खाने से लेके कुछ कही तुमको मेरा काम पड़ा आधी रात को आके खड़े रहूगा मैं बीबीसी से खड़ा हूँ कांग्रेस पार्टी से बीबीसी से खड़ा हूँ कांग्रेस पार्टी से मुझे लाने में मेरा मुल्लों वालों का सपोर्ट है बस ये निवेदन कहना चाहता हूँ एक बार वोटिंग दे दो एक बार मेरे को लाओ सबको चानस दिए तो एक बार मेरे को भी मौका दे दो एक सरकार तरफ से मित्रों आता करीम खान बीबीसी यानी बहुजन भारतीय कांग्रेस पार्टी ना पूर्व विधानसभा नीलफर पठान मैं बहुजन भारतीय समाज पार्टी से अपेक्षा करती हूँ कि करीम खान उर्फे चीना को वार्ड नंबर एक सौ उगन में लाना चाहिए और कांग्रेस आम आदमी पार्टी बीजेपी पार्टी का बहुत कुछ दावेदार चलता है वो सबको हटाना चाहिए और करीम खान ने जो अपक्ष में अभी उम्मीदवार तरीके या कोई चीज़ के अंदर फॉर्म नहीं भरा था एक एक पार्टी ने उसको उद्धा दिए और ये मिलने वालों ने एक सपोर्ट किया है और हम सब महिलाओं का जेंट्सों का वडिलों का सबका भाइयों बहनों का उनको सपोर्ट है साथ है आशीर्वाद है सलाम है वो पहली तारीख के दिन हम इनका इंतज़ार करेंगे और वो जीत के आना चाहिए और उत्तमपुर में हम लोग को सबको बहुत कुछ चीज़ वो प्रॉब्लम है जो सब बीच भाजपा वाले कांग्रेस वाले डील कर लेते मीटिंग कर लेते हम ये करेंगे वो करेंगे और पीछे कुछ होता नहीं है और हमारा सपोर्टर हम चाहते हैं कि चीना भाई आए जीत के और उनको उम्मीदवार मिले वोट मिले कुछ ना मानू है ये करीम खान के लिए आगे आवे और वोट देवे और इनके तरफ से हम सब खड़े हैं हमको सबको तो वोट दिया है लेकिन कुछ फ़ायदा नहीं हुआ है का करीम खान जीत जावे तो हमको कुछ फ़ायदा भी हो जावे और ये आगे बढ़ जावे और हमको इनके इन सब से मदद मिल जाएगी મિત્રો આ હતા વોર્ડ નંબર એટલે કે પૂર્વ વિધાનસભાના અહીંના મતદારો છે ખાસ કરીને ભાજપ કોંગ્રેસ હોય કે પછી આમ આદમી પાર્ટી હોય તેને ટક્કર આપવા માટે કરીમ ખાન અત્યારે બીબીસી ભારતીય બહુજન કોંગ્રેસ પાર્ટીમાંથી તેઓ ચૂંટણી લડી રહ્યા છે અને તેઓ અપીલ કરી રહ્યા છે કે પોતે જો આવશે તો અનેકો સમસ્યા છે તેને દૂર કરશે જીતનભાઈ માટે હું પ્રકાશવાળા કેમેરામેન વિજય મકવાણા સાથે સુરત